मैंने तुझे बोला था ना जूसी जैसे लग रहा है, जूसी सा। फर्स्ट बाइट गाइस। मजा आ गया। हो गया है ना। लेकिन ट्रैफिक तो नहीं रहा, मुझे समझ नहीं आ रहा कहाँ फंसे वो लोग। ऊपर की तरफ हो रहा ना मंदार चौकी से ऊपर, क्योंकि ऊपर ही तो है वो। एक दिन सब होंगे ना, हम ना कुछ ऐसे चैलेंज भी करेंगे। गोलगप्पा चैलेंज। चैलेंज जैसे हम लोग पहले नहीं खाते थे, बना के वैसे सब्जी वैसे भी खाएंगे। फैमिली टेबल कहाँ से बिठाएंगे? नीचे। हाँ, जमीन पे ही खा सकते हैं। हम लोग इतनी जल्दी इस सूप पी ले, इसमें दीपू सूप है। ले देख रहे हैं इसमें पी ले, ये सूख जाएगा नहीं तो। ले तो भी पिला ना सूप। तो पीते रहे और भी है ले, पर मस्त है ना। खाते जाओ। उधर ही रख लेंगे। वीडियो में पलट गया। बारी भरकम नुस्खा हो सकता है भाई। पता चल जाएगा कितने गरीब हैं। देखो मैंने ऑन तो किया है वीडियो। हाँ अगर नहीं किया होता ना, हम लोग खा गए फटाफट। अब थोड़ी देर लेटेंगे नहीं अभी। ले ये सूप पी ले, सूप मजेदार होगा भैया। सुनिए नूडल भी अच्छा है सुषमा। ये अंकिता खा सकती है। मैं मिर्ची नहीं डालेंगे तो। हाँ क्योंकि इसमें बिल्कुल नहीं है। लेकिन मैं देखा उसको ना नूडल वूडल वैसे ज्यादा नहीं पसंद करती हो वो, उसे सिर्फ एक ही पसंद है गाइस। क्या था? नान, गार्लिक नान विद बटर चिकन। आ गया। अच्छा ये भी था ना, सारी प्लेटें सही रखते सारी, ये सारा खा लिया। अब इसे बंद कर दी क्योंकि पीछे को गिरने वाले हैं हम। तो फ्रेम से बाहर लग रही हूँ जैसे मेरा तो अच्छा उसमें वीडियो में लोग बोले चीज़ी खाई थी। सुष्मिता इतना खा गई। लास्ट बाइट गाइस। डन। मुझे किसने बोला था क्या कि लास्ट में वीडियो करते से बाय करना चाहिए? हाँ किसने बोला था वो? होटल में कोई बोल रहा था कि बाय भी देखो वीडियो का। चलो गाइस हमने खा लिया, मजा आ गया। बाय बाय। आज नहीं खाते टन पेट भर के स्वाद लेके। पता भी तो लग भी रहा ज्यादा शरीर में। क्यों? क्योंकि कहाँ बेटा तू पतली है बहुत।